reflect and his grace be upon me while I dare to read, because I can just read the meaning, the depth I can't understand with each words which are pearls woven in the necklace of Guruji Maharaj, and that too by such a beautiful and our very very dear respected Kamlesh aunty ji. Bahut bahut shukrana Guruji ka, bahut bahut shukrana for having bestowed his divine grace upon Kamlesh aunty ji with his satsangs, with his darshan, and through her now we are also cherishing all those moments. Thank you so much. Thank you so much. So I now would read page number 71 of the Flowers of Gratitude, and the chapter's name is Guruji's Jani Jaan. When you are grateful, when you can see what you have, you unlock blessings to flow in your life. This is a quote, unquote, by Suze Orman. Very true in its sense, because we so many times do not appreciate the blessings that we have in our lives, and we overlook them and look for our troubles and problems. Very true in its sense. I continue. I will narrate an incident, as Kamlesh aunty ji writes, where I was surprised to know that Guruji Maharaj has an idea about the past, present, and the future. He is the one who calls us and drives the meetings in an ever busy world. As my uncle, as Kamlesh aunty writes, was in Air Force, he used to go for inspection from time to time with all his commanders. He was a pilot. On one such occasion, I took the opportunity to go to Jalandhar to meet Guruji Maharaj. I was delighted that this time I will have full 4 days with Guruji. Wow, wow. I can just dream of, we can just imagine. But Andiji having spent full 4 days, nothing could we could have asked for. In those days, there were only landline phones. As Auntie further writes, I took the receiver from the phone and kept it down so that all the time the phone shows that it is engaged. So I took a bus and went to ISBT and then to Jalandhar, waiting to reach Guruji all my way. Wow. I reached in the evening. The next day, I was in Guruji's Darbar in Jalandhar by morning 9 a.m. I spent the full 3 days with Guruji Maharaj, this time 9 a.m. to 9 p.m. Really, Auntie, you are so, so blessed, and all those Sangat who have been so blessed to have been in closeness with Guruji Maharaj's physical being. Guruji Maharaj blessed everyone with Jal Prashad except me for 3 days. I was not offered the Jal Prashad even once in these 3 days. On the 4th day, I went to Guruji Maharaj. I bowed down my head to Guruji Maharaj and begged for his permission to leave for Delhi. Guruji Maharaj denied and asked me to go the next day. I told Guruji Maharaj that my uncle is about to come and I would be scolded if I'm not there. Guruji Maharaj laughed. Wow. Auntie, I cannot even imagine how he would have laughed and
वो जो उनके चेहरे की जो रौनक, जो उनके चेहरे की मुस्कान, जो एक एक एक्सप्रेशन गुरु जी का, वी कैन जस्ट इमेजिन। एंड आई थिंक जो वीडियोज में हम देखते हैं वो तो हम, इट इज जस्ट अ रिफ्लेक्शन, बिकॉज सिटिंग देयर फिजिकली एंड सीइंग ऑल द एक्सप्रेशंस ऑफ गुरु जी महाराज, ओनली ओनली दोज फ्यू ब्लेस्ड पीपल, फ्यू संगत। And thank you, Guruji Maharaj, for bestowing these blessings upon us also. Guruji Maharaj laughed and said that his airplane, means Auntie Ji's uncle's airplane, had undergone some issues in Bangalore and he would come tomorrow. So you will also go tomorrow. How wonderful. Auntie Ji had another day with Guruji Maharaj. Beautiful. We never had the audacity to say no to Guruji. I stayed back that day and Guruji Maharaj called me up and said, so what did you think that you did not receive the prasad even once? I was surprised to see that Guruji knew exactly what I was thinking. And when we say, as we have heard from many old Sangat who had that blessings to be in the divine benign presence of Guruji Maharaj, that he would tell them what exactly was going in their houses, what exactly they were talking without his overhearing them. Even when they had not, they were not visiting Guruji. So I can understand how surprised Auntie Ji would have been. That day, Guruji Maharaj made me drink 3 big glasses of Jal Prasad and did my soul cleaning. My purpose for the trip was fulfilled. And I was so grateful. I can feel that each drop of the Jal Prasad going down the throat of our very, very respected Kamlesh Auntie Ji. How would have she felt at that time? It would have been very, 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 very divine. The fourth day, I took his permission and reached Delhi. To my surprise, my uncle had not reached yet. After he came, he asked me the reason as why I did not pick up the phone. I wanted to inform you that I will come the next day as my airplane has some mechanical issues in Bangalore. And I was smiling in my heart. I told him that my phone was out of order and no ringtone was coming. So how I would not say, but I would say thoughtfully, Auntie had kept the phone down. And since she could make that excuse, and Guruji knows, हम कभी कभी हम ये सोचते हैं गुरु जी महाराज कि जब क्या हम अपने परिवार से हम वो ये बातें अगर बोलते हैं, is it right? But when I, as I read this, I understand कि वो आंटी का कितना प्यार होगा दिल के अंदर, वो कितनी तड़प होगी गुरु जी से मिलने के लिए. And everything is forgiven by our Guruji Maharaj. Because he knows ke hamare dil ke kya bhav hai, hamare kya bhav hai. Thank you, Guruji, for understanding your Sangat so, so much. And for forgiving us for whatever little even things that we do. This incident reaffirmed to me that Guruji knows what all is happening in the world. Lots of love and blessings. The quote says, when I started counting my blessings, my whole life turned. Willie Nelson is a quote by Willie Nelson, which ends the chapter, Guruji is Jane Chan. Just 2 days back, Sangaji, mujhe पता नहीं क्यों दिमाग में बहुत सारी परेशानियां चल रही थी लाइफ के अंदर. एंड देयर वाज अ मैसेज दैट
somebody needs to read this, do this seva. And somehow I was the first one to read this, and I immediately said, yes, I would do this seva. And perhaps Guruji ne ye seva mere liye bakshi thi, kyunki Guruji jante hain, wo jani jaan hain, mere man ke andar jo bhav chal rahe the, Sangha ji, exactly wohi cheezein yahan pe hain. वो जानी जाने, वो हमारा पास्ट जानते हैं, वो हमारा प्रेजेंट जानते हैं, वो हमारा फ्यूचर जानते हैं, हम नहीं समझ पाते. बहुत शुक्राना गुरुजी, जो आपने ये ब्लेसिंग्स मेरी झोली में, जो आपने ये सेवा मेरी झोली में डाली, आपका बहुत शुक्रिया. जितना शुक्रिया करूं उतना कम. संगत जी, एज आई नाउ टर्न टू अनदर पेज, आई रीड द चैप्टर The blessings, another chapter, Kamlesh Aunty Ji Satsang. Again, it talks about the blessings. Count your blessings, not your problems. Your guru can protect you in the toughest of times. When you feel scared and nobody is there with you, your guru is the one who holds your hand even when you can't see him. Morning prayers, I was sitting and I was actually praying. I was scared because jo bhi rishte hamare hote hain, wo hum un rishton ke piche jaate hain, wo rishte bane rahe. Lekin hum sangat ji ye bhul jaate hain कि हमारे गुरु हैं तो सब रिश्ते हैं. गुरु जी जाने जान हैं, वो जानते हैं, वो हमें इतनी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं कि हमें उनके ऊपर वो विश्वास रखना चाहिए कि वो जो भी हमारे रिश्ते हैं, वो ब्लेस जो हमें ब्लेसिंग्स के रूप में दे रहे हैं, उन्हें पता है कि किस रिश्ते को कब तक हमारे साथ रहना है, कब तक हमें उनसे जोड़ के रखना है. बहुत शुक्राना गुरु जी का आपने ये सेवा बख्शी. फिर से बोलूंगी, बहुत शुक्राना. संगत जी, हमें नहीं पता होता कि हम जो प्रॉब्लम से जा रहे होते हैं, गुरु जी किस तरीके से हमें आंसर्स करते हैं हमारी प्रेयर्स को. आई कंटिन्यू विद द पैराग्राफ. आई इन वन सच इंसिडेंट व्हेन पंजाब वाज ग्रैपलिंग विद टेरर एंड इट वाज नॉट सेफ ट्रैवलिंग इन द ऑड आवर्स, आई रियलाइज्ड द invisible presence of Guruji Maharaj to protect me and keep me safe. Once I traveled to Punjab during the winters to visit Guruji Maharaj in Jalandhar. I had an overnight stay in Chandigarh and the next day I traveled to Jalandhar. I reached in good 2 hours from Chandigarh to reach Guruji. I didn't realize that it was 7 p.m. while living in the evening and it had become dark enough to be late for me to stay out. Those were the days of terrorism in Punjab. As most of us would understand, Sangat ji, those times we have already gone through. Hum sab us samay ko jante hain. Lekin I again really bow down at the lotus feet of Guruji Maharaj ki unhone kis tarike se apni sangat ko, apni mutthi bhar sangat ko us time apne se jod ke rakha. Aur aaj unhi mutthi bhar sangat se hame kitni blessings pure world ko mil rahi hain. बहुत शुक्राना गुरु जी महाराज का. आई लुक्ड एट गुरु जी महाराज एज आंटी जी कंटिन्यूज इन अ कंसर्न्ड वे एज टू हाउ टू गो बैक नाउ. ही सेड गो विद द रिक्शा दैट इज स्टैंडिंग आउटसाइड. सो ही हैड मेड अरेंजमेंट्स इवन फॉर हर कम्यूटिंग बैक ऑल्सो. एज आई वेंट आउट एंड सॉ that there was a rickshaw standing there. A Sadaji owned this rickshaw, looked at me and asked me to sit. I sat in the rickshaw
and left the darbar. In fact, मैं तो ये कहूंगी, she didn't leave the darbar. The darbar went with her because Guruji was with her all the times. वो सदाजी और कोई नहीं थे, वो गुरुजी महाराज खुद थे. I continue now. I saw that it had really gone late, as Kamlesh Shanti ji writes, and we could not even see the road number. There were no street lights and it was pitch dark. Only a small little lamp light of his rickshaw was showing the way on the road. There was no one on the road, as everyone used to go indoors before the dark. As a small kid, I can recollect how we had lived those times. I still vividly remember. The next page, 74, we have this beautiful, very beautiful and divine Swarup of our Guruji Maharaj in white chola. Because the way he is looking at something, he is looking at our future, our present, our past. Everything is in his hands. And he is sitting very comfortably because unko pata hai ki unka haath unki sangat ke upar hai. Shukrana Guruji Maharaj, shukrana. I continue as on page 75. Andiji writes, in the silence of this darkness, the rickshawala started singing the Shabad of Guruji. And he was singing it so melodiously that I didn't know how my travel time passed. His Shabad was so mesmerizing. Soon I reached home. And I didn't even know it. The travel was so enjoyable. Sangit ji, Guruji khud shabad ga rahe hain aunty ke liye. Imagine karo aap ki Guruji har ek sangat ke liye shabad gaate hain. Wo har ek sangat ke saath ang sang hote hain. Wo har pal hote hain. Har jagah hote hain apne sangat ke saath. Kya hum is baat ko yaad करते हैं? क्या हम इस बात को याद रख सकते हैं? थैंक यू कमलेश आंटी, आप हमारी विश्वास को रीइन्फोर्स करती हैं. थैंक यू सो मच गुरुजी महाराज. सॉरी संजय जी, आई समटाइम्स गेट नॉट समटाइम्स बट मेनी टाइम्स गेट इमोशनल बिकॉज मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि वो आंटी के साथ शायद मैं भी बैठी हूँ उस रिक्शा में और मैं इमेजिन कर रही हूँ गुरुजी महाराज वो शब्द सुना रहे हैं उनके मेलोडियस वॉइस के अंदर और हम आगे बढ़ रहे हैं. पता ही नहीं हमारे आगे पीछे क्या है, बस उनकी छत्रछाया में आगे बढ़ते चले जा रहे हैं. बहुत शुक्राना गुरुजी महाराज का. आई कंटिन्यू. कमलेश शांति जी राइज फर्दर, व्हेन द डोर ओपन्ड I saw that everybody was surprised to see me. How did I travel at that part of the night? Everybody had a question on their faces, and I can understand. Jab aunty ji ne unko dekha hoga, to unko kya feeling aa rahi hogi? They were really surprised. I continue. The next day, when I went to Guruji Maharaj, he asked me if I enjoyed the Shabad. Oh my God, I was surprised to know that he knew the last night's happening. Now, we are not surprised. But then, each and every Sangat would not have realized ki wo कितनी बड़ी ब्लेसिंग्स थी उनके ऊपर. थैंक यू गुरुजी, जो आपने हमें डे वन से बताया कि हम कितने ब्लेस्ड हैं.
each and every word that I read is going into my soul, and each and every word vibrates within my soul. Thank you, Guruji. Thank you, Aunty. I continue. I asked him how he knew that Riksha Puller was singing the Shabda when you were here. So any child would ask. She was unaware at that time. I couldn't believe what he said. He said that a guru could be at 10 places at a time. I felt so blessed that my Guruji Maharaj was with me in all difficult times. So be assured that if you have decided to hold the hands of Guruji Maharaj, then he would be present with you always. Sangatji, I would add one line to this. That is my own feeling, that that decision also is taken by Guruji Maharaj. We are nobody to take a decision, because he is the one who calls us. That calling is by the Guruji. Guruji apni sangat ko khud dhoondte hain, khud usko apne paas bulate hain, wo khud apni sangat ko apne se jodte hain. I continue for him, and he will be there at your rescue. Have full faith in your Guruji. And there are unemptied so many experiences of each and every one of us. We have so many satsangs to share that we just need to remember him. And he's always there beside us, like a rock, like a mountain. And he solves all our problems without even us knowing about them. वो कितने हमारे रोड़े, कितनी हमारी obstacles को remove करते हैं गुरुजी महाराज, हमें पता भी नहीं चलता. जैसे गुरुजी महाराज कई बार ऐसे मन में विचार देते हैं संगत जी, कि हमें पता भी नहीं चलता कितनी blessings हैं जो गुरुजी ने हमें देकर रखी हुई, हमें वो भी नहीं पता होता. तो हमें हर पल शुक्राना करना चाहिए उन ब्लेसिंग्स का जो हमें नजर आती है सामने प्रत्यक्ष, और वो ब्लेसिंग्स जो हमें पता ही नहीं चलता कितने एक्सीडेंट्स, कितनी मिस हैपनिंग्स, कितनी प्रॉब्लम्स, हमें पता भी नहीं चलता कैसे गुरुजी महाराज हमें उन प्रॉब्लम्स से निकाल के लेकर आते हैं. जस्ट लाइक ही ब्रिंग्स अस आउट फ्रॉम द स्टॉर्म्स. थैंक यू गुरुजी महाराज. At the end, as Aunty Ji writes, when we lose one blessing, another is often, most unexpectedly, given in its place. Because when we climb up the stairs, we have to leave the stair below to climb up. So we have actually not to lose any blessings, but the blessings that we have takes us to the next level of the blessings, though unexpectedly, many a times. Lots of love and blessings. Thank you, Aunty, for writing such beautiful yet so simple words to make us understand about Guruji Maharaj, to make us know what Guruji Maharaj is and his blessings are. Thank you so much, Sangat Ji. As I end this chapter, I end my seva. Thank you so much, Shukrana Multilingual Group, Shukrana Kamlesh Aunty Ji, and most of all, Anantam, Anantam, Anantam Shukrana Guruji Maharaj. Aapne ye jo mujhe aaj seva bakshi hai, ye mere life ke chapter mein ek another, it's another pearl in my chapter, life's course. Thank you so much. Thank you, Aunty. Thank you, Uncle. जय गुरु जी आंटी. जय गुरु जी.
Thank you so much for the wonderful reading, Auntie, and sharing your experiences as well. I'm sure you would be feeling more blessed today. Again, I remember that day when your first seva reading was there. And today, we all can, you know, see that beautiful blessing pouring on you, the way you read the chapter, the way you narrated it. So immensely, it was actually very divine. Thank you so much, Auntie. I'm sure, you know, these blessings, they fall upon all of us every day, every moment, and we all bow down in His gratitude more deeply. I'm nothing. Everything is done. Whatever I speak, Guruji Maharaj, maaf karna. Agar kahin koi galti ho gayi ho, maaf karna. Aapki blessings hamesha safar bane. Shukrana Maharaj for your blessings. Shukrana Sangat. Thank you so much. Thank you so much, Auntie. Thank you. So, Sangatji, we all today again witnessed some of the beautiful points which Guruji is giving me in the mind to share. I would take your permission, Guruji Maharaj, to just share it with all of the Sangat so we all can feel more blessed and more connected with you, Guruji. I am nobody to say anything, magar Guruji Maharaj, jo aap aaj soji de rahe ho, itni pyari blessings wala chapter padhne ke baad mein, and aaj to puri ki puri varsha hai hamare paas mein ki aaj humare ko do satsang sunne ke liye mile Guruji ke. और आज का जो सत्संग हमारे पास में फर्स्ट आया जिसका टाइटल था गुरुजी इज जानी जान, वी ऑल नो दैट ही इज ट्रूली द जानी जान. हम सबके अंदर बसने वाला वो परम पिता परमात्मा सबके मन की जानता है. वो है ना गुरबानी का भजन, बिन बोलिया सब कुछ जानता, अंतर्यामी नु दसा की हाल देगा. क्या ही बताएं ना हम, कहाँ पर आंसू हैं, कहाँ पे खुशी है, कहाँ पे गम है, कहाँ पे चिंता है. उस परमेश्वर को तो सब कुछ हमारा पता है, हमारे कब हम चिंता में आने वाले हैं उसको सब पता है, मेरे बच्चे को कब कहाँ प्रॉब्लम आने वाली है. और वो फटाफट से आकर के अपनी वही जादू की छड़ी घुमा देते हैं और अपना हाथ पकड़ा देते हैं, कभी बटरफ्लाई दिखा देते हैं तो कभी वो प्यारी से उनकी सुगंध आ जाती है और हम कितने भाव विभोर हो जाते हैं, हमारी चिंता कहाँ गायब हो जाती है ना संजय जी, पता भी नहीं चलता. चुटकियों से पहले ही उनको पता चल जाता है कि मेरे बच्चे को परेशानी कोई घेरने वाली है और वो फटाफट से, अगर मैं आज अपनी बात कहूँ या किसी की संगत की बात कहूँ, जब हम बहुत चिंता में आ जाते हैं, गुरु जी की फ्रेग्रेंस, एक तितली का दिख जाना, मोर की आवाज आ जाना, ड्रीम दर्शन हो जाना, गुरु जी का वो प्यारा सा एहसास हो जाना ही, गुरु जी के स्वरूप को देख लेना ही अपने आप में हमारी सारी मुश्किलों को दूर कर देता है. सो ही इज अ कंप्लीट जानी जान फॉर ऑल ऑफ अस, फॉर ऑल हिज चिल्ड्रन. ही इज ऑलवेज प्रेजेंट देयर 24/7. वो कहते भी थे ना कि अगर गुरु ने ही मैं ही सो गया, अगर मैं ही रेस्ट करने के लिए चला गया तो कल्याण कैसे होगा, दुनिया का की होगा, प्रलय नहीं आ जाऊंगा. गुरु जी कहते थे ना अपने सत्संग में, जब संगत बोलती थी कि गुरुजी आप थोड़ा सा रेस्ट तो कर लो, तो ही सो जानी जान, ही नोज दैट एनी मोमेंट ऑफ टाइम माय बच्चा कैन रिक्वायर मी. कहते हैं ना जब छोटा बच्चा होता है तो माँ भी सो नहीं पाती, जैसे ही वो सोने लगते हैं तो बच्चे की कुछ ना कुछ रिक्वायरमेंट्स आ जाती है. तो सिमिलरली हमारे प्यारे से गुरुजी भी कभी रेस्ट ही नहीं कर पाते. ही इज द प्योरेस्ट जानी जान फॉर ऑल ऑफ अस, हम चाहे जितनी मर्जी गलतियां कर लेते हैं. देन इन द ब्यूटिफुल चैप्टर लाइक इट सेज the beautiful quote, when you are grateful, when you can see what you have, you unlock blessings to flow in your life. Guruji kehte hai na, jab hum har pal mein shukrana karte hain, dukh hoye sukh hoye main tera shukrana karu. Guruji, jo deke le liya uska bhi shukrana, jo diya uska bhi shukrana. Aur ye shukrana kitna mushkil ho jata hai hum sab ke liye Guruji, ki hum jab chinta mein aate hain, agar main apni baat hi kahun to chinta aate hi चिंतन शुरू हो जाता है, मगर कई बारी डोल भी जाती है और हम सब डोल जाते हैं, आई एम श्योर, क्योंकि हम ये दुनिया की माया में गुरुजी हमें ऐसे भ्रमित कर देते हैं. वो कहते हैं ना 7 सीढ़ियां मैं तुम्हें तक पाता हूँ, उसके बाद 8वीं पे पहुंचाते ही मैं पिछली 7 हटा देता हूँ देखने के लिए कि तुम कहाँ तक खड़े हो. वो टेस्टिंग पीरियड स्टार्ट हो जाता है और उसमें हम सब कहीं ना कहीं पर कुछ हम में से ऐसे हैं, मेरे जैसे से, जो मैं बहुत ही गुरु जी की कच्ची पक्की
मुझे नहीं पता क्या, मगर गुरु जी की बहुत ही प्यार की सेवा की भूखी एक उनकी प्यारी सी बच्ची, जो उस टाइम पर चिंता तो आती है मगर एक अंदर से आवाज आ जाती है कि मैं हूँ। अगर संगत से डिस्कस भी करते तो भी जवाब आता है, क्योंकि तब दिमाग में ये था कि गुरु जी आपने वो सिग्नल दिया ना कि मैं हूँ, मैं बैठा हूँ, तो चिंता नहीं करनी है, चिंता नहीं करनी, मंत्र जाप करना, जल प्रसाद पीना। जब अपना सच्चा गुरु अपने साथ है, जिसके सिर पे गुरु जी का वो प्यारा सा हाथ है, मेहर भरा हाथ है, तो चिंता किस बात की। सो हर पल में वो शुक्राना कितना जरूरी है, शुक्राने का भी शुक्राना करना कि गुरु जी आपकी कृपा है, सिर पे छत है, तन को ढकने के लिए कपड़ा है, भूखा ना रहे उसके लिए रोटी है, चाहे 5 स्टार जैसी नहीं अगर जैसी भी है गुरु जी आपकी कृपा है, इसका भी शुक्राना है। ये सांस दे रहे हो गुरु जी वो शुक्राना है, ये बानी दे रहे हो कि आज हम कहीं और ना बैठ के संडे का वेट करते हैं कि हमें गुरु जी की फ्लावर्स ऑफ ग्रैटिट्यूड बुक पढ़नी, क्योंकि हम सब अपने वो भाव वाले फूल गुरु जी के चरणों में देना चाहते हैं, और इसीलिए तो आज सबके सब एक साथ हैं, एक छत्र छाया, एक ऐसी छत में जो इतनी स्ट्रॉन्ग छत है जिसको कोई कुछ नहीं कर सकता। गुरु जी बहुत बहुत शुक्राना है इतनी प्यारी सी ब्लेसिंग्स के लिए। और जैसे इस सत्संग के चैप्टर में रमेश आंटी जी ने कहा कि गुरु जी को पहले से ही पता होता था सब कुछ, उनको पता था कि उनके हस्बैंड का ऐसे ऐसे ड्यूरेशन बढ़ना है एक दिन, और तो उन्होंने आंटी जी को ही रोक दिया। और ये हमने हर बार सत्संग में सुना कि गुरु जी ने किसी का भी कोई परेशानी, कोई भी उनका ग्रह टालने के लिए गुरु जी उनको रोक लेते थे, बिठा लेते थे थोड़ी देर के लिए। और इसमें जो मुझे गुरु जी ने उस टाइम पर याद दिलाया, आई थिंक आई एम नॉट फुली श्योर, मगर जो गुरु जी याद दिला रहे थे, इस सिंगला अंकल का भी हमने एक सत्संग सुना था बहुत ही प्यारा, जिसमें गुरु जी ने उनको कहा था कि सिंगला अंकल को कहा था कि वो आ जाए, तब अंकल वहां पर उनको गुरु जी ने 3 दिन के लिए रोका। दैट वॉज ब्लेसिंग हिज न्यू लाइफ टू हिम ऑल्सो एंड टू 2 मोर संगत, आई डोंट रिमेम्बर द नेम। प्लस ऐसे ही हमने कितने सत्संग सुने ना कि गुरु जी रोक लेते थे, क्योंकि उनको पता होता था नेक्स्ट मोमेंट पे क्या होने वाला है। तो कैसे वो अपने संगत के ऊपर, अपने बच्चों के ऊपर कोई भी कष्ट आने से पहले 90% का इंतजाम खुद ही कर देते थे और हमें सिर्फ 10% के लिए छोड़ देते थे। और उस 10% में भी जब हम अपना दिमाग लगा लेते हैं तो वो चीज थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती है। तो गुरु जी के ही रजा में हम सब राजी रहें, जैसा वो हुक्म दें हम वैसा ही चलें गुरु जी, ऐसी कृपा हम सब पे करना गुरु जी, कि हम सब आपकी रजा में खुशी खुशी राजी रहें और किसी भी बात पर डामाडोल नहीं हो गुरु जी। चरणों में यही अरदास है गुरु महाराज, सब पर कृपा करना। देन संगत जी चैप्टर की एंडिंग में आंटी ने जो बहुत ही सुंदर सा कोट दिया, व्हेन आई स्टार्टेड काउंटिंग माय ब्लेसिंग्स माय होल लाइफ टर्न्ड, ये हम सबके साथ है ना, जब भी हम गुरु जी के गुण गाते हैं, गुरु जी के सत्संग शेयर करते हैं, इतनी प्यारी ब्लेसिंग्स हमें मिलती, वही एक सत्संग बार बार सुनने के बाद भी कितना मीठा सा, कितना नया सा लगता है, और ऐसा लगता है जैसे गुरु जी ने फिर से जपती पा लिया और हम फिर से गुरु जी के पास पहुंच गए एक कदम और आगे अपनी स्पिरिचुअल जर्नी पर। वो कितनी स्पिरिचुअल है या हम कौन सी स्टैंडर्ड में हैं वो सब कुछ तो गुरु जी को पता है, मगर हम सब अपना कितना एक प्यारा सा वो एहसास ले लेते हैं ना, एक वो मीठी सी प्यारी सी मुस्कान हम सबके चेहरों पे आ जाती है जब हम गुरु जी का सत्संग सुनते हैं या अपनी ब्लेसिंग्स को शेयर करने का हमें जब मौका मिलता है, जब हमें ये रीडिंग ही करने का मौका मिलता है। दुनिया में किसी को बोलो रीडिंग क्या हो गया, वो तो तुम कभी भी कर सकते हो, बट अपने गुरु परिवार के साथ बैठ के रीड करना, उसको सुनना, उस भाव को महसूस करना, उन वाइब्रेशंस को महसूस करना, इकट्ठे बैठ के वो कलेक्टिव प्रेयर्स करना, जैसे अभी हमने बापू जी के लिए भी करी थी इतने दिनों में, कि गुरु जी के पास वो डिवाइन लाइट वो भी जाकर के मिक्स हो गए, कि उन सबकी मेहर इस गुरु परिवार पे बनी रहे। ये जब हम ये ब्लेसिंग्स को अपनी काउंट करते हैं तो हम कितने और क्लोज आ जाते हैं, ये गुरु परिवार कितना और कनेक्टेड हो जाता है। कहते हैं ना, जैसे एक गेंदे की माला जब हम बनाते हैं या किसी भी फूलों की माला जब हम बनाते हैं, तो उन फूलों की माला ज्यादा फूल उसमें आ जाए तो हम उनको कितना क्लोज क्लोज कर देते हैं, तो जितना वो क्लोज होते हैं उतनी ही गूंथी हुई, उतनी ही गहरी वो माला हो जाती है और कितनी सुंदर वो बन जाती है। तो ऐसे ही जब हम गुरु जी के सत्संग सुनते हैं तो वो हम कितना एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं गुरु जी के, हम सब ये सारे के सारे फूल गुरु जी के जब चरणों में चढ़ते हैं वो माला बन के कितना महकते हैं,
कितनी महज जाती है हमारी वो लाइफ गुरु जी, और इस प्यारी सी लाइफ को देने के लिए गुरु जी का एहसास को देने के लिए बहुत शुक्राना है गुरु जी। कहाँ ये सब भाव कहाँ कभी आते थे गुरु जी? कभी नहीं आते थे, जब तक आपकी मर्जी ना, आपकी रहमो नजर ना हो, आपका रहमो करम ना हो गुरु जी। इस इन एहसासों को देने के लिए गुरु जी बहुत बहुत शुक्राना है। आपने चूज किया हम सबको, शुक्राना है गुरु जी। हमारी गलतियों को माफ करके हमें चूज किया और हमें एक माला में पिरो दिया गुरु जी, बहुत शुक्राना है, बहुत शुक्राना है गुरु जी, शुक्राना। द नेक्स्ट चैप्टर विच सेज फॉर कमलेश आंटी जी सत्संग, काउंट योर ब्लेसिंग्स नॉट योर प्रॉब्लम। कितना सुंदर आंटी, गुरुजी ने आपको डिक्टेट करवाया काउंट योर ब्लेसिंग। हम सब अपनी प्रॉब्लम्स को छोड़ के अगर अपनी ब्लेसिंग्स गिनने चले जाएंगे, गुरुजी शुक्राना छत तो दे दी, गुरुजी शुक्राना ये हवा तो दे दी प्यारी सी, शुक्राना गुरुजी आज बारिश तो कर दी, शुक्राना गुरुजी आज टंकी में पानी भर गया। सो सिंपल, सो सिंपल। आई मीन हर छोटी चीज के लिए अगर हम शुक्राना करते हैं, हम कितने कनेक्टेड हो जाएंगे ना और गुरु जी के साथ। हर एक छोटे उस एहसास के लिए शुक्राना करते हैं गुरु जी, शुक्राना हवा तो दी, सांस तो आ रही है अंदर, शुक्राना है गुरु जी सिर पे छत है, रात को सुलाया तो सुबह उठा भी दिया, शुक्राना है कुछ हुआ नहीं, परिवार सुख शांति से है, शुक्राना है गुरु जी बच्चे तो है, चाहे वो बच्चे शोर करते हैं, तंग करते हैं, कुछ भी करते हैं, मगर शुक्राना है कानों में उनकी वो किलकारियां तो सुनाई दे रही, शुक्राना है गुरुजी इन आंखों से आपको तो देख पा रहे हैं, दुनिया की किसी और चीज को नहीं देखने का मन करता, कितना शुक्राना है। हर छोटी एक चीज में अगर हम शुक्राना करें, ठीक है आज कुछ कमी है पूरी हो जाएगी, गुरुजी ने ये भी तो शुक्राना है कि उतनी नहीं करी, कहते हैं ना एक जो गुरुजी का भजन भी है बहुत सुंदर कि कई पैरा तो नंगे फिरते सिर पे लबन चावा, मैनू दाता सब कुछ देता क्यों ना मैं शुक्र मनावा। कितना सुंदर कि कईयों को हम देखते हैं, मेरे पास वो जूते नहीं है, मेरे पास ये ब्रांड नहीं है, बट उसी टाइम पे अगर कोई ऐसा इंसान जाए आगे से आपके जिसकी एक टांग नहीं है या वो कुछ हैंडीकैप है, हमारे मुंह से क्या निकलता है? शुक्राना गुरु जी, शुक्राना उस परम पिता परमात्मा का कि उसने हमें ऐसा शरीर दिया जिसमें गुरु जी की कृपा से कुछ कमी नहीं है। जब हम किसी और को देखते हैं, कोई किसी के साथ में गलत तरीके से बात कर रहा है, हमारे मुंह से क्या निकलता है? शुक्राना है प्रभु कि हमारे जबान पे आपने ये इतनी मिठास तो दे दी कि हम किसी का दुख बांट सकते, किसी का दुख महसूस कर सकते, वरना आज कोई किसी का दुख महसूस करना तो क्या सुन करके बस उसका मजाक या उसको और बढ़ाना ही चाहता, मगर गुरु जी ने जैसा कहा था कि उनका परिवार ही सबके साथ है, दुनिया का कोई और नहीं साथ है, उनका परिवार होगा साथ है। और आज हम सब कितना कनेक्टेड उस चीज से होते हैं कि अगर गुरु परिवार में किसी के ऊपर भी भगवान ना करे कोई भी अगर दिक्कत आती है, कोई भी परेशानी आती है, कैसे सब एकजुट होकर के खड़े हो जाते, और वो हिम्मत कहाँ से आती है, वो सोझी कहाँ से आती है? बिना हरि की कृपा के नहीं मिल सकती, बिनु हरि कृपा मिला ही नहीं सकता, मिल ही नहीं सकता हमें। आज की ये घड़ी, आज का हम सबका बैठना, ये मिल ही नहीं सकता था unless and until गुरु जी would have given it to us, unless and until it would have been his divine blessings to be fallen on all of us to collect it. He knows it, who can gather it more. He knows it, किसको ज्यादा भूख है, He knows it, किसको मेरी जरूरत है, वही तो आज कनेक्टेड है, नहीं तो क्या 200 और 300 पार्टिसिपेंट्स भी हो सकते थे, मगर जिनको ज्यादा भूख थी, जो गुरु जी के ज्यादा ही प्यार चाहते, जिनको और ज्यादा ब्लेसिंग्स की जरूरत थी, वो उसी को बुलाते हैं। तो शुक्राना है गुरु जी। इन द ब्यूटिफुल चैप्टर लाइक एस आंटी जी इज टॉकिंग अबाउट द टफेस्ट टाइम्स, सो जो गुरु जी ने उस टाइम पर समझाते हुए सोची थी, सो गुरु जी ने उस टाइम पे क्या सोची थी, जब हम भी जब आंटी सत्संग पे गई थी तो हालात बहुत ही खराब थे, तो आंटी को ये चिंता थी कि वो घर कैसे जाएगी। इस चिंता का भी निवारण गुरुजी ने किया कि उनको पता था मेरा बच्चा परेशान होगा, वो घर कैसे जाएंगे इतने टफ टाइम में,
और ऐसे ही हम भी आज सत्संग में सुनते हैं ना कि गुरुजी कैसे हमें ब्लेस करते हैं। हमने हर बार सुना है कि गुरुजी मेक्स श्योर दैट नो वन कैन एंटर हिज बड़ा मंदिर हिज सत्संग विदाउट हिज परमिशन। जब तक गुरुजी नहीं करते तब तक हम किसी सत्संग में पैर भी नहीं रख सकते, तब तक ये कान तो सुन ही नहीं सकते। या तो इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम हो जाएगी या नेट चला जाएगा या कुछ भी ग्लिच हो जाएगा। कितनी बारी हमने ये सब कुछ विजुलाइज किया। जब तक उनकी मर्जी ना हो, उनकी मर्जी के बिना तो पत्ता भी नहीं होता। तो जब वो ये हमारे ऊपर कृपा करते हैं कि हम उनकी ब्लेसिंग्स लें, उनके सत्संग पे जाएं या उनके बड़े मंदिर आए, गुरुजी मेक्स श्योर कि हम घर भी वापस उनके बच्चे सही सलामत जाएं। उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। इसी टाइम पे गुरुजी मुझे याद दिला रहे हैं कि गुरुजी के सत्संग में हमने सुना था कि गुरुजी यूज टू मेक श्योर, जब उनका पूरा कारवां चलता था तो गुरुजी कैसे सबका सिटिंग अरेंजमेंट कराते थे कि वो इस गाड़ी में बैठेगा, वो यहाँ बैठेगा, और जब सब हो जाते थे तब गुरुजी बैठते थे। कैसे गुरुजी सबको लंगर प्रसाद कराने के बाद अपने मुंह में निवाला डालते थे, और वो भी थोड़ा था। कितना कितना अद्भुत प्यार है, कितना अद्भुत प्यार है उस परमात्मा का जिसने ये सृष्टि बनाई। और हम सब कितने मीन, कितने सेल्फिश हो जाते हैं गुरुजी। वो ईश्वर जो हमारा इतना ख्याल करता, हम उनको ऐसे छोड़ देते हैं। और आज हम कैसे गुरुजी के नाम पर बहुत ही चीजें कर रहे हैं, which actually shocks, which actually makes us embarrassed। हाथ जोड़ के, सिर झुका के सबसे ये प्रार्थना है कि प्लीज गुरुजी के नाम पे कुछ भी गलत मत कर, कुछ भी गलत संदेश किसी को मत दे। कर सकते हैं तो सिर्फ प्रेयर करें, और प्रेयर करें गुरुजी के लिए और गुरुजी की इस प्यारी सी सृष्टि के लिए। इस सब तरफ मंगल हो, सबको सन्मति दे भगवान। सो ही यूज टू मेक श्योर दैट वी आर गोइंग सेफ, वी आर रीचिंग सेफ टू द बड़ा मंदिर। और एक मैंने सत्संग में ये भी सुना था, एक ही मेरे साथ ही हुआ, कि गुरुजी की जब तक मर्जी ना हो तब तक हम बड़े मंदिर के अंदर भी नहीं जा सकते। तो सिमिलरली ऐसा ही हुआ। एक दिन हम बड़े मंदिर गए तो गुरुजी का जो मेन द्वार था बंद का, वो बंद था। मतलब एंट्रेंस होने के बाद जहाँ से हम सीढ़ियाँ चढ़ के फाउंटेन के पास से हम मंदिर के ऊपर सीढ़ियों में जाते हैं, वो दरवाजा बंद था। और मुझे लगा कि शायद आज गुरुजी की यही बात सच तो नहीं हो रही है कि मंदिर के अंदर गुरुजी आज आपकी क्या परमिशन नहीं है। तभी संगत जी सेवादार अंकल ने बोला कि आंटी आप लोग आगे से जाते हुए फाउंटेन की तरफ से बीच में से, झूले की तरफ से बीच में से रास्ता जाता है जहाँ से हम नॉर्मली वापस आ रहे होते, जहाँ पर किचन थी गुरु जी की पहले, वहां से उस दिन हमारी एंट्री करवाई गुरु जी ने। और संगत जी वो एरिया वो था जहाँ से गुरु जी जब तैयार होकर के सिंहासन से अपनी गद्दी से बैठने के लिए आते, टाइम पर गुरु जी ने इतना प्यारा वो एहसास किया। ऐसा लग रहा था कि गुरुजी के साथ साथ उनके पीछे जैसे तब सिंगला अंकल आते थे और बाकी सेवादार अंकल आते थे, बिल्कुल वही एहसास गुरुजी ने उस टाइम पर वो सुख दे दिया था जो हमेशा से एक मन में एक हम सबके आती है ना। जब हम सुनते हैं कि गुरुजी ऐसे आते थे फिर पीछे से उनका पूरा ऐसे सेवादार आते थे, तो हमारे भी मन में होता है ना सुनने के बाद में कि हम भी काश ऐसा महसूस कर पाते उस टाइम पर। और वही एहसास आज गुरुजी हम सबको कराते थे जो हम सब बाद में संगत जुड़ी, वो प्यारे सी विजुअलाइजेशन इमेजिनेशन भी। शुक्राना है गुरुजी का कि गुरुजी वो इमेजिनेशन भी दे देते हैं और उसी इमेजिनेशन में वो रस और वो प्यारा सा एहसास का महसूस करा देते हैं। कईयों को तो वो इमेजिनेशन भी नहीं होती। जो शुक्राना है गुरुजी इस इमेजिनेशन को भी देने के लिए, इस प्यारे से भाव को देने के लिए। और उस दिन ऐसा लगा कि जैसे गुरुजी आगे आगे चल रहे हैं और मैं उनके पीछे पीछे चल रही हूँ, और गुरुजी जाके गद्दी पे बैठ गए और इतने सुंदर दर्शन, इतना प्यारा सा वो मीठा सा वो ठंडी ठंडी हवा कि यहीं बैठ जाओ और यहीं की होके रह जाओ और मैं वहीं की होके रह गई। तो शुक्राना है गुरुजी उस प्यारे से एहसास के लिए कि जब भी हम सत्संग पे भी जाते हैं, मंदिर पे भी जाते हैं, आप साथ साथ होते हो और आप मेक श्योर करते हो। और हमारे को वो एहसास कितनी बारी होता है ना,
या तो हमें बटरफ्लाई दिखाई दे जाएगी या हमें कोई सत्संग सुनाई दे जाएगा या कुछ ना कुछ ऐसे गुरु जी की बात ही आनी शुरू हो जाएगी और हमें एहसास हो जाता है कि हम सेफली घर पहुंच गए और हमारे गुरु जी हमारे साथ है। शुक्राना गुरु जी हर पल साथ रहने के लिए। देन सत्संग चैप्टर में आया लैम्प लाइटिंग का, कि वो जो रिक्शा वाले संगत रूप में जो गुरु जी हमारे साथ उस टाइम पे कमलेश आंटी जी के साथ चल रहे थे, तो उन्होंने कहा कि लैम्प लाइट की एक छोटी सी जिससे वो रिक्शा वाले अंकल मतलब गुरु जी को रास्ता भी दिख रहा था और वो रास्ता दिख रहा था आंटी को भी। सो दैट सिंबलाइजेस ऑफ द डिवाइन प्योरेस्ट लाइट विच गुरु जी शोज इन आर लाइफ, दैट गुरु जी इज अ डिवाइन लाइट विच वेन कम्स मेक्स अवर लाइफ शाइन थ्रू द बैड स्टॉर्म्स ऑफ आर लाइफ। कि वो छोटी सी लाइट जब रोशनी गुरु जी की रोशनी जब हमारी जिंदगी में आती है तो कैसे हमारे दुखों के सारे अंधेरे सारी परेशानियों के अंधेरे दूर हो जाते हैं और वो लाइट आकर के हम सबको एक नया श्रृंगार दे जाती है, हमारे वो मैले भांडे को धो जाती है। तो वो जब आरती जी ने बोला कि वो एक छोटी सी लैम्प लाइट थी जब रिक्शा वाले अंकल रिक्शा चला रहे थे, वो छोटी सी लाइट गुरु जी की वो डिवाइन लाइट जब हम सबकी जिंदगी में आती है तो हम सब कैसे महक जाते हैं। एंड आई एम श्योर अभी हम सबके चेहरों पर एक बहुत ही प्यारा सा एहसास गुरु जी हम सबको दे रहे हैं, आई एम श्योर फॉर दैट। शुक्राना है गुरु जी इस एहसास के लिए, शुक्राना है। देन आंटी टॉक्ड अबाउट द काम पोस्चर ऑफ द स्वरूप जो गुरु जी का हमारे को बुक में दिखता है, उनकी गाल पे उनका वो हाथ और प्यार से देखना, इतनी गंभीरता से भी देखना कि कोई मुश्किल मेरे बच्चे को परेशान ना कर जाए, मैं बैठा तेरे नाल, तू की सोचता है मैं हर पल तेरे नाल आएगा। ये एहसास गुरु जी के स्वरूप को देख करके कि वो कैसे प्यार से हमें देख रहे हैं ना कि मेरा बच्चा कैसे कर रहा है, और जैसे ही वो देखते हैं कि बच्चा गिरने लगा फटाफट से उनका हाथ वो प्यारा सा आ करके हम सबको कैसे खड़ा कर देता है और एक मजबूती दे जाता है और कानों में प्यारा सा वो एहसास आ जाता है कल्याण पिता जय कर। शुक्राना है गुरु जी, बहुत शुक्राना है ये स्वरूप देख करके, वो कामनेस गुरु जी की, वो करुणा भरी निगाह उनकी जो हमारे को देखती है और हमें छेद जाती है पूरा का पूरा, वो उनकी प्यारी सी मुस्कान कैसे हमारा दिल लूट के ले जाती है। बस गुरु जी और गुरु जी और गुरु जी, और दुनिया के लोग कहते हैं तुम क्या गुरु जी करते, मगर ये तो वही जानेगा जिसने इस प्यारी सी मस्ती को चखा हुआ है, इस प्यारे से आशीर्वाद को महसूस किया हुआ, इस प्यारी सी ब्लेसिंग को महसूस किया हुआ, उसके लिए शुक्राना किया हुआ। शुक्राना गुरु जी, शुक्राना, पल पल शुक्राना गुरु जी। एंड देन इन द लास्ट जैसे आंटी ने कहा रीडिंग में कि वो जो रिक्शा वाले अंकल थे वो एक शब्द गाते हुए जा रहे थे, सो दिस सिंबलाइज दिस गेव मी दैट फीलिंग दैट भाव जो गुरु जी ने दिया। गुरु जी हमेशा कहते थे ना जब भी वो सत्संग होता था वहां पर मंदिर में तो सत्संग से गुरबानी चल रही थी, वो ब्लेस्ड शब्द गुरु जी के जो जाते ही संगत की कब उनको मेडिटेशन में ले जाते थे, कब उनकी हर चीज को ब्लैंक कर देते थे। तो दिस सिंबलाइज्ड, दिस गेव मी दैट फीलिंग कि गुरु जी कहते हैं जब भी कोई मुश्किल आए गुरबानी, गुरबानी सुनते ही हम गुरु के साथ कनेक्ट हो जाते हैं और गुरु जी के साथ हमारा डायरेक्ट कनेक्शन हो जाता है। ये बार बार हम संगत में सुनते हैं, सब संगत यही कहते हैं कि जब कोई मुश्किल आए गुरबानी सुने, गुरबानी सुनते ही एक मीठा सा वो एहसास, जरूरी नहीं है कि हम उस टाइम पर बड़े मंदिर में ही हों या गुरुद्वारे में हों, कहीं पर भी बैठ करके ईयरफोन्स लगा करके अगर हम एक शब्द भी सुन लें, आई एम श्योर हम सब ने ये महसूस किया कि हम एक अलग ही दुनिया में चले जाते हैं और वो हमारी चिंताएं कब वापस चिंतन में कन्वर्ट हो जाती हैं हमें पता ही नहीं चलता और हम ध्यान हो जाते हैं। और सत्संग में जाते हैं तो आज गुरु जी से ये कहेंगे, आज गुरु जी से ये कहेंगे, वो ना होते हुए आंखें बंद हो जाती हैं और कब आंखों से आंसू निकलने शुरू हो जाते हैं, अपने गुरु की ब्लेसिंग्स की बखान करते हुए महसूस करते हुए हमें पता ही नहीं चलता और हम बिल्कुल खाली हो जाते हैं और कितना प्यारा सा एहसास लेके जाते हैं, वो प्यारा सा एहसास कि मेरा गुरु सदा है नाले, मुझे किस बात की चिंता, जब वो जानी जान मेरे साथ है, जब वो अंतर्यामी मेरे साथ है, जब उसकी कृपा में हम इतने घूमे पड़े हैं
मुश्किलें आती हैं, सबको आती हैं, मुझे भी बहुत मुश्किलें जब आती हैं तो मैं भी परेशान थोड़ी सी हो जाती हूँ, फिर गुरु जी को देखती हूँ, फिर गुरु जी अपना चिंतन शुरू करा देते हैं और फिर वो चिंता दूर हो जाती है। थोड़ी देर की परेशानी आती है, फिर वो देखते हैं कि हाँ जी कितने पास हुए हो आप। तो थैंक यू सो मच गुरु जी। फिर वो कहते हैं ना यहीं पर ही कि जब भी कोई टफ टाइम आए तब कुर्बानी सुनो। और तब उस टाइम पे गुरु जी ने जो शब्द याद दिलाया, बानी गुरु, गुरु है बानी, विच बानी अमृत सारे, सारी चिंता उस अमृत में कैसे घुल जाती है, गुम हो जाती है, पता ही नहीं चलता। जब पानी के अंदर में कोई भी तरीके की गंदगी नहीं होती, वो पानी के साथ बह के चली जाती है। सिमिलरली जब हम गुरबानी सुनते हैं तो वो अमृत वर्षा कब हमारी चिंताओं को अपने अंदर समेट के ले जाती है हमसे दूर, हमें पता ही नहीं चलता। और हम फ्रेश नहाए धोए प्यारे से बच्चे बन के गुरु जी के पास आ जाते हैं। शुक्राना महाराज, बहुत शुक्राना, बहुत शुक्राना गुरु जी। देन आंटी टॉक्ड अबाउट दैट गुरु जी इज that Guruji could be at 10 places at one time. We all know that he is omnipresent, omniscient. Ek time par Guruji kahi jagah par hote the. Ye satsang humne kitni baar sune hain, har baar hume yahi pratyaksh milta hai ki Guruji ek time par Jalandhar mandir mein hote the to kabhi bade mandir mein hote. Aur sangat sochti reh jati thi ki are ye kaise ho sakta hai, ye to yahan par the, because he is antaryami, wo to kahin pe bhi ho sakta hai, जहाँ देखो वहीं पे गुरु जी आ जाते हैं। तो शुक्राना है गुरु जी, बहुत बहुत शुक्राना है गुरु जी, बहुत बहुत शुक्राना है। एंड इन द लास्ट व्हेन वी लूज वन ब्लेसिंग अनदर इज ऑफन मोस्ट अनएक्सपेक्टेडली गिवन इन इट्स प्लेस। जब हम एक ब्लेसिंग या कोई भी एक चीज हमसे गुरु जी लेते हैं, हमें उसके बदले में वो ढेर सारी ब्लेसिंग दे देते हैं। तो अगर हमारे मन की कोई बात पूरी नहीं होती है तो उसमें भी गुरु जी की कोई ना कोई जादू छुपा होता है। तो संजय जी विद फोल्डेड हैंड्स आई वुड रिक्वेस्ट गुरु जी महाराज टू गिव ऑल ऑफ अस अच्छी सी सोजी, जिसमें हमें जब भी गुरु जी टेस्टिंग आप करो हम सब अच्छे नंबरों से पास हों और प्यारी सी मुस्कान के साथ और स्ट्रॉन्ग फेथ के साथ कि मेरा गुरु सदा है मालिक। इसी तरह से हम आपके हर टेस्ट्स को पास करते जाएं गुरु जी, और हर बार आपके अच्छे बच्चे बने। जो गलतियां हुई गुरु जी उनके लिए माफ़ करना, कुछ ज़्यादा बोल दिया तो गुरु जी उसके लिए भी माफ़ करना। और ये सारे के सारे हम सबके भाव आपके चरणों में गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, बहुत बहुत शुक्राना। संगत जी नाउ आई वुड लाइक टू आर रिक्वेस्ट इफ एनीबडी फ्रॉम द संगत वॉन्ट्स टू शेयर जस्ट इन फ्यू वर्ड्स, you are please welcome to do so. You can raise your hands and we will unmute you. Jai Guruji. Jai Guruji. Anybody wants to share in? Kamlesh aunty ji, if you are there, I would request you to please unmute yourself. There is one raised hand. I'll just unmute it. Shilpa aunty, you can unmute yourself. Jai Guruji. Jai Guruji aunty. Jai Guruji. Thank you for this opportunity, Guruji. So, ye meri beti ka satsang hai. वो अभी अमेरिका में है और परसों उसका एक बहुत डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम था और वो बहुत रो रही थी एक हफ्ते से, और मैं उसको बार बार समझा रही थी दैट यू नो गुरुजी इज़ विद यू। शी सर हाँ मुझे पता है गुरुजी इज़ विद मी, बट वो अभी पिछले हफ्ते अपने एक महीना पहले अपने ड्राइविंग टेस्ट में फेल हो गई थी अमेरिका में। तो बोल रही थी बट आपको याद है ना कि गुरुजी, तब भी आपने बोला था गुरुजी है मेरे साथ और मैं फेल हो गई, बट आई सेड दैट मस्ट बी फॉर योर ओन गुड, दैट्स व्हाई ही फेल्ड यू। तो एनीवे संगत जी जैसे बच्चे होते इतने डरे हुए, विश्वास करते भी हैं हमारे विश्वास पे और अपने विश्वास पे,
और डरते भी हैं अब इतनी जब परेशानी में होते हैं, तो इसी सोच के साथ वो गई और सुबह बोल रही थी, आपने यही मुझे पिछली बार भी बोला था, मम्मी इस बार मुझे ना इतना वो नहीं लग रहा है कि गुरुजी मेरी बात सुनेंगे या क्या। तो मैं गुरुजी से मन में बोल रही थी, गुरुजी इस बार ना आप पास करना या फेल करना, बस विश्वास मत टूटने देना। संगत जी आप विश्वास नहीं करेंगे, वो कहती है जब मैंने एग्जामिनेशन में थी मम्मी, मेरे 70% चाहिए थे उस एग्जाम को पास करने के लिए, कॉर्पोरेट एग्जाम था, बोली मुझे सिर्फ 50% आता था। और मैंने गुरुजी को कहा कि अब जो भी मैं टिक करूंगी वो आप करवाएंगे, क्योंकि मुझे अब इसमें कुछ आता ही नहीं है। बोली मैंने गुरुजी का नाम लेके हर टिक में करती गई, और कितनी बार मैंने जो कर दिया था टिक वो मैं चेंज करने की कोशिश करती थी कि नहीं ये ठीक नहीं, अब बदल दूं, और मेरे अंदर से आवाज आती थी नहीं जो तूने अब कर दिया है वो मैंने करवाया वो छोड़ दे। वो बोली मैंने सारे टिक कर दिए, एंड संगत जी शी गॉट मोर देन 70% एंड शी पास द एग्जाम। और वो उसी समय उस छोटे से शहर में अमेरिका में मंदिर गई एग्जाम के बाद, बिकॉज शी गॉट हर रिजल्ट इमीडिएटली। और उसने बोला है कि दिस इज द बिगेस्ट सत्संग एवर, और मैंने गुरुजी को बोला था कि ये मैं सबसे शेयर करूंगी गुरुजी। इनफैक्ट वो मुझसे आज ही पूछ रही थी, मम्मी आपने किसी से शेयर करा? आई सेड हाँ बेटा दो तीन से शेयर करना, आई कांट बिलीव दैट आई हैव गॉट दिस अपॉर्चुनिटी टू शेयर दिस ह्यूज सत्संग, बिकॉज शी सेज दिस इज, शी इज बीन कनेक्टेड विद गुरुजी 3 साल हो गए, लेकिन शी सेज दिस इज द बिगेस्ट एवर सत्संग। की मेरे अंदर आवाज आ रही थी कि जो बस मैं टिक कर रहा हूँ वो ही करती जा तू, टिक बदल मत। एंड शी सेज मुझे अभी तक नहीं पता कि मैं कैसे पास हुई हूँ उस एग्जाम में। सो दिस वॉज जस्ट सच अ बिग सत्संग दैट आई वॉन्टेड टू शेयर विद ऑल ऑफ यू। Thank you so much. So beautiful. Guruji Maharaj ki kripa aise hi sab pe bani rahe. Shukrana Guruji. Thank you so much, aunty. Okay, thank you. Jai Guruji. Seema Kumar, aunty ji, I would be unmuting you. You please unmute yourself, please. Jai Guruji, am I audible? Jai Guruji, Seema aunty, yes, you are audible. अच्छा, थैंक यू वेरी मच। आई कैन सी कमलेश मेहता आंटी, तो मैं सबसे पहले तो उनको ये बोलूंगी कि आई रियली लाइक हर गट्स, यू नो, कि वो ऐसे इंसर्जेंसी में 80s में शी हैड द करेज एंड लव फॉर गुरुजी विच मेड हर गो, यू नो, ऑन हर ओन, किसी ना किसी तरीके से बहाने करके गुरुजी के पास पहुंचती थी। ये उनका प्यार था, और ऐसे ही प्यार अभी जितने संगत ने बोला, हम सबके अपने अपने अलग अलग भाव है, एक्सप्रेस करने का अलग भाव है। मेरा जो गुरुजी से प्यार है उसमें मैंने प्यार, तो मेरा भी उनके साथ अनंत है, बट इन माय जर्नी विद हिम आई एम लर्निंग एवरी डे, वी आर ऑल लर्निंग। तो उनकी जो ये लव है ना, दिस इज दैट एनर्जी दैट कैन पास थ्रू वॉल्स ऑफ स्टील, माउंटेन्स ऑफ ग्रेनाइट एंड हार्ट्स ऑफ स्टोन। इट्स अप टू यू टू ओपन व्हेन इट अराइव्स। देखिए, हमने इतने साल मैंने वेस्ट करे गुरुजी के प्यार को पाने में, और इतना लेट रियलाइज किया, तो देखिए ये अब जब मिला है तो उनका लाख लाख शुक्राना। और आंटी ने जो अपने सत्संग में बोला है कि शी वॉज सरप्राइज टू नो दैट गुरुजी न्यू पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर, तो ऐसे ही मैं भी बहुत सरप्राइज होती थी कि जो मेरे माइंड में चलता है वो मेरे को सब गुरुजी सामने दिखाते हैं। तो ये हमारी जर्नी में हम सब समझ रहे हैं कि गुरुजी पार ब्रह्म है, और कितनी जल्दी समझते हैं ये गुरुजी की इच्छा है। एंड सेकेंडली व्हाट आंटी सेड, व्हेन यू आर ग्रेटफुल, व्हेन यू कैन सी व्हाट यू हैव, यू अनलॉक ब्लेसिंग्स टू फ्लो इन योर लाइफ। एंड इन दैट चैप्टर शी क्लोजेस विद, व्हेन आई स्टार्टेड काउंटिंग माय ब्लेसिंग्स माय होल लाइफ टर्न्ड, एंड आई आल्सो फील दैट माय the moment you realize, आप अपनी blessings को जब count करने लग जाते हैं तब आपको समझ आता है कि जो हम हर सांस ले रहे हैं that is a blessing from God, और जो हम ये COVID के time में जो हम जी रहे हैं that again it's a blessing। और ये जिस दिन हमको ये समझ आ जाता है कि you know we should be
sort of grateful for everything in life, then we will stop complaining. So ye mera take tha. And as Rumi had said, that gratitude is wine for the soul. Go on and get drunk. तो ये है कि गुरु जी की हमारी लाइफ में आने से ऑन वे टू ट्रांसफॉर्मेशन जो हम लोगों में चेंज हो रहा है, व्हाट इज द फर्स्ट इमोशन आई फील कि हमें ग्रेटफुल रहना है एंड हाउ टू बी ग्रेटफुल, इट कैन बी लर्न्ड, प्रैक्टिस्ड, कल्टीवेटेड और नर्चर्ड। तो ये हम सबको प्रयास करना है कि जो हमारे पास लाइफ में है उसको हमें गुरु जी की ब्लेसिंग समझना है और ग्रेटफुल रहना है, शुक्राना करना है, और तभी हम खुश रहेंगे और गुरु जी की जर्नी में उनके साथ बढ़ेंगे। सो दिस वॉज माई टेक एंड आई रियली लाइक आंटीज यू नो दैट इनोसेंट वे ऑफ गोइंग टू जलंधर, चुपके चुपके जाना एज इफ योर यू नो मीटिंग योर गुरु जी और यू नो डिवाइन लवर, आई वुड से डिवाइन लव यू नो। तो कैसे वो जाती थी, आई रियली लाइक हर करेज एंड आई विश we were there at that time with her to experience that feeling. So thank you very much. Thanks a lot. Thank you so much. Thank you so very much. Kamlesh Mehta aunty ji, would request you with folded hands to please unmute yourself. Kamlesh aunty ji. Jai Guruji aunty. Jai Guruji. So nice to have you on the you know the platform. We are so delighted. We all feel so blessed. Thank you so much, Aunty Ji. I was listening the satsang, and it was so pleasing to the ear that the way it was narrated and read and everything was being cleaned and washed nice, very nice. And the way you said the light of that lamp was the divine light, my God, it, I'm so old and so this thing, it never struck me at that moment that that light was a divine light. My God, I'm so blessed to have such beautiful sangha. Shukrana, Aunty. I mean, the way when it was being read, the Guruji gave me that, those bhavs to, you know, just pen it down, like, you know, and the automatic pen was like writing down. Yeah, and Guruji ne bahut acha aapko likhwaya hai, bahut acha pen. It was not you writing, it was Guruji's hand who was writing. Because when I write Divine Pathways, then it is Guruji who's doing it, not me. And then you had said ki jab Guruji ke paas jaate hain aur aankhon mein se aansu behte hain. It is true. It is very true. My God, all the way when we used to go to, I used to go to Jalandhar and matha tekna Guruji ko aur Guruji ke Maharaj ko dekhte ki itne aansu mein se, aankhon mein se aansu nikalne jaise saavan ki jhadi nikal rahi hai. And it used to be non-stop. Pata nahi hum log kitni der tak main roti rehti thi. Any time, every time I used to go. Matlab ki mujhe aise lagta tha ki hai kitna viyog hai mere man mein ji Maharaj ke liye. आंखों में से चरणों की तरह बह रहा है, एंड यू विल नॉट बिलीव जब वो आंसू बह बह के रुक कर कि यू हैव बीन रियली ब्लेस्ड एंड योर सोल हैज बीन सो क्लीन। सो थैंक यू सो मच संगत जी, एंड आई रियली अप्रिशिएट माई छोटी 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 बच्चियां
are so knowledgeable and so divine and so connected to Guruji. My God, देख के मन बहुत खुश होता है. इतने तो हम भी नहीं थे गुरु जी के चोले when गुरु जी was in physical form. And जो आजकल आप लोग है, that is true, very true. And now I, that time I didn't feel the closeness with Guruji. मतलब कि हम तो सोचते थे साधु आत्मा है, गुरु है, तो फिर इधर उधर है. But now when I think of those times, and now I think, my God, I always feel that I am so blessed कि I can cherish those moments which I spent with my divine, with my with, I feel it was real, a romance with the divine. Yes, it was really a nice feeling which I still cherish. And when I'm alone and close my eyes at night or neend khul jati hai, and I remember those cherished moments, the man gad gad ho jata hai. Thank you, children. Thank you, my little daughters. I'm very happy that I am among you all. And Suresh Shankar has given me this platform. I know he's out of India these days. And I thank you, everybody. And thank the Manti Tingal. Jai Guruji. Jai Guruji, auntie. Thank you so much for pouring in the blessings. Aap sab bade hamare sabka aashirwad aur गुरुजी का मेहर भरा हाथ हम सब पे रहे और हम सबको अच्छी बुद्धि मिलती रहे, हम सब आगे और गुरुजी से कनेक्ट होते रहे. जस्ट वॉन्टेड टू नो यू आंटी जी, आई मीन द ब्यूटिफुल बुक, द डिवाइन बुक विच गुरुजी हैज ब्लेस्ड यू टू राइट, ही हैज गाइडेड यू टू राइट. आई मीन एवरी चैप्टर विच हैज बीन असाइंड टू द डिस्टिंग्विश्ड रीडर्स, इट इज नॉट लाइक दैट. It is authenticated by them also, that whatever phase they were passing down in the life when they were blessed with the seva reading, it was actually the same chapter which was being assigned to them by Guruji himself. Yes, yeah, definitely. If you talk about any Sangat, they were having certain things in their mind, and the chapter which was being allocated to them for this reading seva was exactly the same answer which they were looking out for. So thank you so much Guruji, ki Guruji ne aapko ek mediator bana karke aunty hum sab ke liye ye pyari si ek book likhwai, jisko hum hamesha hamesha hamare dil ke paas to rahegi, kabhi bhi kisi bhi situation mein kisi ko bhi wo akela nahi chhodegi. Guruji ka ye sara pyar jo unhone Guruji ne aapse likhwaya, जो हम सबके आगे एक बिल्कुल फिल्म की तरह आंटी रोल हो जाता है, मतलब लिखे हुए आपके वर्ड्स होते हैं, बट हम सब विजुलाइज करें कि हम उसी बस में बैठे हैं जो जलंधर जा रही है, और वो अंधेरा है, वो रिक्शा पे हम भी बैठे हैं, वो लाइट कैसे आ रही है, वो शब्द कैसे चल रहे हैं, वो मेडिटेशन कैसे हो रही है, कैसे आपको गुरु जी 3 glass जल प्रसाद के दे रहे जैसे हम वो पी रहे हैं अंदर. आई मीन इट इज सो ब्लेस्ड फीलिंग दैट आई कैन नॉट इवन एक्सप्रेस इन टू द वर्ड्स. I mean, it's every time that overflowing going on whenever we are together on this Sunday. I mean, this Sunday is now blessed in all the lives of the Sangat Parivar. Ki wo Sunday jo pehle ek duniya ki taraf se nikalta tha, weekend waisa nikalta tha, aaj April mein wo Sunday is the Sunday where that divine sun is pouring in the sunlight in all of our lives, and we all are shining brightly with the God's love. Thank you so much, Guruji. Thank you so much, Kamlesh Aunty Ji, for pouring in your blessings with bowed head, joining hands. I'm so thankful to you, Guruji. Thank you so much, Kamlesh Aunty. Jai Guruji. Shukrana Guruji Maharaj, the multilingual group ka, Suresh Uncle ka, jinki wajah se aaj hum sab ke sab ek bari fir connect hue aur is pyare se Sunday ki
अमृत वर्षा में हम सब ने अपने आप को तरोताजा कर लिया, बिल्कुल फ्रेश कर लिया, और हम सारे के सारे फिर से महक गए गुरु जी की वो प्यारी सी फ्रेग्रेंस में। शुक्राना संगत जी, नाउ यू ऑल कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेक आज्ञा। जय गुरु जी। जय गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। मंत्र मनार्थम शुक्राना। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी।